بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. عزيز ساتھیو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آج ان شاء الله ہم مطلق اور مقید کے بارے میں گفتگو کریں گے. یہ انسانی زندگی میں پیش آتا رہتا ہے کہ جب بھی کوئی گفتگو کرتا ہے تو بعض اوقات گفتگو میں ایسے الفاظ استعمال کرتے ہیں جن کا دائرہ بہت وسیع ہوتا ہے اور جو بغیر کسی قید کے، بغیر کسی شرط کے بیان کیے جاتے ہیں، لیکن بعض اوقات اپنی گفتگو میں استعمال ہونے والے الفاظ کو ان کے مقیدات کے ساتھ ساتھ ذکر کرتے ہیں، لیکن جب پہلے مطلق ذکر ہو اس کے بعد اس مطلق کی تقید لگائی جائے، اس کو مقید کیا جائے، تو پھر ان دونوں میں تنافی وجود میں آتی ہے اور تنافی کی وجہ سے ایک مشکل پیش آتی ہے کہ اگر اس میں ایک ایسا حکم بیان کیا گیا ہے جس پر عمل کرنا ضروری ہو تو پھر ہم مطلق کے مطابق عمل کریں یا ہم اس مقید کے مطابق عمل کریں. یہ ایک مسئلہ انسانی زندگی میں پیش آتا ہے، خصوصاً ان لوگوں کے لیے جو احکام شرعیہ پر عمل کرتے ہیں، اور جب وہ دلیلوں کو دیکھتے ہیں تو دو قسم کی دلیلیں نظر آتی ہیں، ان میں سے ایک دلیل مطلق اور دوسری جو دلیل ہے اس میں قید بھی موجود ہوتی ہے. تو پھر اس وقت اس مسئلے کا حل کیا ہے؟ اس مسئلے کو حل کرنے کے لیے پریشانیاں لاحق ہوتی ہیں. تو آج انشاءاللہ ہم انہی چیزوں کے بارے میں گفتگو کریں گے کہ مطلق اور مقید جب کلام میں موجود ہوں تو اس وقت ہماری کیا ذمہ داری بنتی ہے، اس مسئلے کو ہم کیسے حل کر سکتے ہیں. انشاءاللہ یہ ساری چیزیں ہم آج کی گفتگو میں بیان کریں گے. مطلق کی ہم ایک مثال آپ کی خدمت میں پیش کرتے ہیں اور ساتھ ساتھ ایک مقید کی مثال بھی پیش کرتے ہیں. مطلق کی مثال یہ ہے کہ جب بھی کلام میں مطلق ذکر ہو ساتھ ہی مقید بھی یا قید بھی موجود ہو، یعنی اس کلام کو جو ہے کسی قید کے ذریعے مقید کر دیا گیا ہو، تو اور ان دونوں میں تنافی موجود ہو، تو اس وقت مخاطب کی ذمہ داری کیا ہوگی، مطلق پر عمل کریں یا مقید پر؟ اب یہ مسئلہ جو ہے پیش آتا ہے. ایک مثال آپ کے لیے پیش کرتے ہیں، مثلا جب نیند سے اٹھیں تو لبن پیئے. مثال کے طور پر اذا استيقظت من النوم اشرب لبنا، جب نیند سے اٹھیں تو کیا کہا؟ لبن پئیں. یعنی مطلق کا کوئی قید نہیں لگائی، لبن سے مراد کیا ہے، کوئی قید یہاں پر موجود نہیں ہے. اس کے بعد ایک اور حکم آتا ہے، ایک اور جملہ ہمیں دیکھنے کو ملتا ہے کہ جب نیند سے اٹھیں تو لبن حلو پئیں. یہ مقید ہے، چونکہ یہاں پر لبن حلو کے ساتھ ہے، میٹھا دودھ پی لیں، یہ یہاں پر موجود ہے. اور عربی میں لبن مطلق بھی ہو سکتا ہے اور لبن جو ہے وہ مقید بھی ہو سکتا ہے. اب یہاں پر دو حکم بیان ہو رہے ہیں، ایک میں کہا کہ نیند سے اٹھیں تو مطلق دودھ پی لیں یا کہہ دیں لبن پی لیں، دوسرے میں کہا نہیں، نیند سے اٹھیں تو لبن حلو پی لیں. یعنی لبن حلو جس کو ہم دودھ کہتے ہیں، کس کے مقابل میں؟ لسی کے مقابل میں مثلا. تو اب یہ سوال ہوا، ایک طرف مطلق بیان ہو رہا ہے اور دوسرے میں مقید ہے، تو ہم کس پر عمل کریں؟ نیند سے اٹھنے کے بعد ہمیں پینا کیا چاہیے؟ لسی پی لیں تب بھی کام چلے گا، یا دودھ پینا ہر حالت میں ضروری ہے؟ تو اس تنافی کا حل دو طریقوں سے کیا جا سکتا ہے. علماء اصول نے یہاں پر دو طریقے ذکر کیے ہیں، ان میں سے کسی ایک پر عمل کرتے ہوئے ہم کلام میں موجود تنافی کو حل کر سکتے ہیں.
ये सिर्फ एक मिसाल आपकी खदमत में पेश की है, अदरवाइज़ इसके बहुत सारी मिसालें जो है आप कुतुब अहादीस में देख सकते हैं, बहुत सारे मवारिद आपको अपनी आमली ज़िंदगी में नज़र आ सकते हैं। तो उनकी जो तनाफ़ी है उस तनाफ़ी को हल करने के दो तरीक़े हैं। पहला तरीक़ा ये है कि मुतलक़ को मुक़य्यद पर हमल किया जाए, यानी इसका ये मतलब है कि हम मुतलक़ में तसर्रुफ़ करें। मुतलक़ में तसर्रुफ़ करने का मतलब ये होता है कि ये कलाम अगरचे मुतलक़ है, ये जुमला अगरचे मुतलक़ है, लेकिन मकसूद और मुराद शारिअ या मकसूद और मुराद मुतकल्लिम ये मुतलक नहीं है, यानी बग़ैर किसी क़ैद के इस अमल को अंजाम देना नहीं है, बल्कि हम क्या करेंगे, अगरचि कला मुतलक है लेकिन इस मुतलक को हम मुराद शारिअ नहीं कहते, बल्कि हम मुतलक को किस पर हमल करते हैं, मुक़य्यद पर हमल करते हैं, और मीठा दूध ही पिया जाए। यहाँ पर दूध हमारा जो है, हम तुम दूध मीठे को ही कहते हैं, लेकिन चूंकि लबन हलू जो कहा है, इस वजह से हम यहाँ पर लफ्ज़ मीठा भी इस्तेमाल करते हैं, चूंकि ये मीठा यहाँ पर क़ैद है। बस नतीजा क्या हुआ, नतीजा ये हुआ कि पहला जो जुमला है वो मुतलक था और दूसरा जो है मुक़य्यद है, और इन दोनों को हमने हल, इन दोनों में जो मौजूद तनाफ़ी को हमने हल किया, और हल करके हमने ये हल पेश किया कि ये तजवीज़ हमने दी कि यहाँ पर मुतलक और मुक़य्यद पर अमल करेंगे। जब दूध इंसान पिएगा तो इसका मतलब ये है कि उसने दोनों दलीलों पर अमल किया है, चूँकि मुतलक में भी मुराद शारी मुतलक लबन नहीं है, बल्कि मुतलक में जो लबन जिक्र हुआ है उससे मुराद भी वही लबन है, हुलू है। पहला तरीक़ा ये है, और दूसरा तरीक़ा यह है कि मुक़य्यद को इस्तेहबाब पर हमल किया जाए। यानी क्या मतलब है इसका, मतलब ये है कि ज़िम्मेदारी जो है, हुक्म शरी जो है, वो इनमें से किसी पर भी आप अमल करें तो आपका ज़िम्मा बरी हो जाएगा। आप लस्सी पिएँ या आप दूध पिएँ, जो भी पिएँ आपकी मर्ज़ी, हुक्म शरी पर अमल होगा, लेकिन बेहतर ये है कि आप दूध पिएँ, आप लस्सी न पिएँ। यानी अमल जो है दोनों पर कर सकता है, लेकिन बेहतर यह है कि हम यहाँ पर मुतलक़ो मुक़य्यद पर हमल करने के बजाय मुक़य्यद को हम इस्तेहबाब पर हमल करें। इन शारे आपसे ये कहना चाह रहा है कि अगर आप दूध पियेंगे तो ये जो है मुस्तहब होगा, वरना ज़िम्मेदारी जो है आपकी अदा हो जाएगी इनमें से जिसको भी अंजाम देंगे, और ये कहा जाए कि दूध पीना बेहतर है। अब ये दो मसले हमारे पास मौजूद है, तो उन मसलों में से, इन दो राह जो हल हमारे पास मौजूद है, इनमें से कौन सी राह जो है वो बेहतर है, कौन सा हल जो है बेहतर है, इन दोनों एहतमालात में से कौन सा एहतमाल बेहतर है। जवाब, खिताबात कानूनी में जो तरीक़े का राइज है वो कौल अव्वल है। अब हमने ये देखना ये है कि जहाँ पर कवानीन को जाल किया जाता है, जहाँ पर शरीयत बयान होती है, जहाँ पर जो है कानून गुजारी की जाती है, तो वहाँ पर तरीक़ेकार क्या है, क्या मुतलक और मुक़य्यद दोनों को अगर किसी कलाम में बयान किया जाए, या पहले मुतलक फिर मुक़य्यद को अगर जिक्र किया जाए, तो तरीक़ेकार जो रविश है वो रविश क्या है, कि क्या वहाँ पर मुतलक को मुक़य्यद पर हमल करना ये उनका तरीक़ेकार है, या मुक़य्यद को इस्तेहबाब पर हमल करना ये उनका तरीक़ेकार है। तो फरमाते हैं खिताबात कानूनिया में जो तरीक़े का राइज है वो कौल अव्वल है। कौल अव्वल क्या था, हम यहाँ पर मुतलक में तसर्रुफ़ करेंगे, और मुतलक में तसर्रुफ़ करके उस मुतलक को हम मुक़य्यद पर हमल करेंगे, और उसकी जो वजह है, वजह भी पहले भी बयान कर चुके हैं, यानी मुतलक को मुक़य्यद पर हमल करना जो है उसकी इल्लत यह है कि तशरी तदरीजन मुकम्मल हुई है, और ये सभी जानते हैं कि इस्लाम एक मुकम्मल एक ज़ाविता हयात है, तो ये इस्लाम इब्तिदा से लेकर आखिर तक जो है जितने भी जो लॉस मौजूद है, जितने भी प्रिंसिपल्स मौजूद है, जितने भी उसमें कवानीन जो मौजूद है, वो सारे के सारे एक दिन में नहीं बने हैं, कि इब्तिदाई दिन कि जिस दिन रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ने अपनी नबूवत का ऐलान किया, इस्लाम की जो है हक्कानियत का ऐलान किया, जिस दिन आप मबऊस बर रिसालत हुए, तो उसी दिन ही, पहले ही दिन आपने तमाम शरीयत को ज़िक्र नहीं किया, बल्कि कई साल का जो अरसा है उस अरसे में ग्रेजुअली आहिस्ता आहिस्ता शरीयत मुकम्मल होगी, और आहिस्ता आहिस्ता या कह दें तदरीजन मुकम्मल होने का मतलब यह है कि पहले मुतलकात को ज़िक्र किया जाता था, और मुतलकात के ज़िक्र होने के बाद आहिस्ता आहिस्ता उनके लिए जो क़ुयूद
और उनके लिए जो शराइत मुकर्रर होती थी उनको जिक्र किया जाता था। यही तरीक़ा तशरी में यही होता है कि पहले मुतलक, पहले अमूम, उसके बाद जो है मुकय्यद और मशरूत को जिक्र किया जाता है। बस अगर शरीयत तदरीजन मुकम्मल हुई है तो इस तदरीज का तकाजा ये है कि मुतलक को हम मुकय्यद पर हामुल करें, न कि मुकय्यद को इस्तेहबाब पर। पहले आम मुतलक को जिक्र किया जाए फिर कैद को। और तनाफी कहाँ पर होगी? अब ये सवाल होता है कि आ ये तनाफी के लिए भी कोई शर्त है कि बस जब भी मुतलक और मुकय्यद बयान हो तो वहाँ पर तनाफी होगी, या तनाफी की जो है तनाफी की जो है उस सूरत हाल के लिए या तनाफी को वजूद में आने के लिए कोई ख़ास किस्म के शराइत का पाया जाना ज़रूरी है? तो फरमाते हैं कि जहाँ पर वहदत हुक्म मुहरज हो वहाँ पर तनाफी होगी, अगर वहदत हुक्म ना हो। अब फ़र्ज़ करें कि वहाँ पर हर हुक्म के लिए अलग अलग सबब बयान हो तो कोई मसला नहीं है। मसला अगर किसी को ये कहा जाए जब भी आप खाना खाएं तो फिर जो है फ़शरब लबना, वह इज़स्तयक़ज़्ता मिन नौमी फ़शरब लबनन हुलुवा, यानी क्या है, अगर नींद से उठें तो दूध पी लें, अगर खाना खाएं खाना खाने के बाद लस्सी पिएं, तो इसमें कोई तनाफी नहीं है। क्यों? इसलिए कि इनमें से एक हुक्म की जो इल्लत है वो क्या है, वो नींद से उठना है, और दूसरे की जो इल्लत है वो क्या है, वो खाना खाना है। तो यहाँ पर क्या है, कोई तनाफी मौजूद नहीं है। और तनाफी क्यों मौजूद नहीं है, वो इसलिए कि यहाँ पर इनमें से हर हुक्म के लिए जो सबब है वो अलग अलग है, लेकिन जहाँ हर हुक्म के लिए मुस्तकिल सबब जिक्र हो वहाँ पर कोई तनाफी नहीं होगी। बस फ़कीह के लिए लाजिम है वो मकाम तनाफ़ी में वहदत हुक्म को एहराज करे। अब ये जो फुकहा है जो अहकाम शरईया को अदिल्ला शरईया से इस्तिंबात करते हैं, उनके लिए ये ज़रूरी है और उन पर ये फ़र्ज़ है कि वो जहाँ कहीं पर भी तनाफ़ी उनको नज़र आती है तो तनाफ़ी डिक्लेयर करने से पहले ये देखें कि आया वहाँ पर वहदत हुक्म भी मुहरज है या नहीं है, क्या वहाँ पर हर हुक्म के लिए अलग अलग सबब भी जिक्र हुआ है या नहीं हुआ है, ये देखना ज़रूरी है। क्यों? इसलिए कि तनाफ़ी मौकूफ़ है किस बात पर, दोनों की अगर इल्लत एक हो फिर तनाफ़ी वजूद में आती है, अगर तनाफ़ी एक नहीं होगी तो वहाँ पर अगर तनाफ़ी वजूद में ना आए तो फिर वहाँ पर तनाफ़ी नहीं होगी। वहदत हुक्म को एहरास वहदत सबब के ज़रिए किया जाएगा, वो कोई तनाफ़ी नहीं होगी। अब हम बढ़ते हैं आज के सवालात की तरफ। पहला सवाल यह है मुतलक की तारीफ करें, मुकय्यद की बात ज़िक्र मिसाल तोज़ी दे दें, और तनाफ़ी की सूरत में क्या हल पेश किया जाता है, और लास्ट क्वेश्चन है कौन सी राह हल बेहतर है और क्यों। सल्लल्लाहु अला सय्यदिना وحبيبنا محمد وآله الطيبين الطاهرين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.